लोग जब मुश्किल में, तकलीफ में, बदहाली में मुब्तला हो तो उसकी मदद करना ये अल्लाह की रिजा हासिल करने का जरिया है। कितना बेहतरीन मौका है रब को पाने के लिए। सजदों से भी रब मिलता है, मैं इसका इनकार नहीं करता। क़याम से भी मिलता है, काबे का तवाफ करने से भी रब मिलता है, चिल्ले काटने से भी उसकी कुर्बत नसीब होती है। लेकिन जब किसी दुखी के काम आ जाएं, जब किसी परेशान हाल जरूरतमंद के काम आ जाएं, तुम्हारे रब का कुर्ब तुम्हें नसीब